हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपके लिए अनदर वन एक गेमिंग कीबोर्ड लेके आया हूँ। K20 इसका मॉडल है। चाइनीज़ कीबोर्ड है बेसिकली, बट ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और काफ़ी यूनिक लगता है और इसकी प्राइस भी इतनी ज़्यादा नहीं है। अभी मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूँगा और इसकी हम फास्ट लुक चेक करेंगे। और शुरू में आपने इंट्रो में तो इसको देख ली जो इसकी लाइटिंग थी। साथ में आपको इसके थोड़े से की फ़ीचर्स भी आपको मैं बता देता हूँ, इसके की फ़ीचर्स कौन से हैं। अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और इसको देखते हैं ये किस तरह दिखने में। ये कीबोर्ड है। ये जो मैंने एक लास्ट वीडियो डाली होगी, मिलांग जो कीबोर्ड है उससे मिलता जुलता है। ये फ्रंट से इस तरह का दिखने में ब्रांडिंग हुई है जो कंपनी है लाइमाइड, और ये भी वाटर प्रूफ है एंड डस्ट प्रूफ भी है। अगर पानी आएगा तो इसके अंदर गैप है, काफ़ी सारा पानी निकल जाएगा, इसके अंदर नहीं जाएगा और कुछ जगह भी नहीं है जाने की, बिल्कुल ये अब बंद है हर तरफ से। अभी हम इसको ऑन करते हैं और ऑन करके देखते हैं ये किस तरह का लगता है हमें। ये मैंने इसको ऑन कर लिया, कनेक्ट हो गया। ये वाला हम बटन प्रेस करेंगे स्क्रॉल वाला, ये ऑन हो जाएगा। ये प्रोडक्ट है, नीचे मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाके आप बाय कर सकते हैं और अपना एक्सपीरियंस भी आप शेयर कर सकते हैं। जब आप बाय करेंगे तो प्रोडक्ट के नीचे ही उसके जो रिव्यूज़ होते हैं पॉइंट, वहाँ पे आप जाके अपना कमेंट्स पास कर सकते हैं, या मुझे आप मेरे इस वीडियो पे भी बता सकते हैं कमेंट्स में कि आपको ये किस तरह का लगा है, तो ताकि फिर मैं और वीडियोज़ इस तरह की बनाऊँ। गेमिंग की जितनी भी एसेसरीज़ हैं मैं आपके लिए वीडियोज़ लेके आता रहूँगा जो जेन्युइन एसेसरीज़ हैं। मोबाइल्स की तो मैं आपके लिए पहले लेके आता रहा हूँ और भी आगे मैं लाता रहूँगा। ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। अगर इसी तरह की आप वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर लिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।